हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। क्या आपको पता है यहाँ एक ऐसी जगह है जहाँ पर जाना किसी के बस की बात नहीं है। आज हम लोग आ चुके हैं ऐसे ही जगह। ये देखिए गाइस, ये बहुत ख़तरनाक जगह है। मैं अपने एक दोस्त के साथ आया हूँ और उसको भी नहीं पता। ये हम लोग घने जंगलों के बीच से आए हैं। वो देखिए गाइस, उधर पीछे घना जंगल है, हम लोग उधर से आए हैं और इस घने जंगल की तरफ जा रहे हैं। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं गाइस, ये बहुत ख़तरनाक जगह है। इसके अंदर बहुत ढेर सारे सांप हैं। मैं अभी सांप, इसलिए भी गेट बंद है इसलिए मैं अभी अंदर का नहीं दिखा पा रहा हूँ। इसके अंदर बहुत सारे सांप हैं, जहरीले जहरीले, इसीलिए इसको बंद करके रखा गया है गाइस। देख सकते, ये देखिए हम लोगों ने ढूंढा है सांप का घर। ये देखिए गाइस, ये सांप के घर बहुत बड़े हैं, इसके अंदर बहुत सारे सांप हैं, देख सकते हैं आप लोग। वेलकम टू माई चैनल गाइस। तो आज हम लोग घने जंगलों से होते हुए जा रहे हैं सनसेट देखने, एक खूबसूरत सनसेट। ये देखें गाइस।